السلام علیکم دوستوں, اپنی وہی ویڈیو جو جس میں ہم اپنے دوستوں کے کامنٹس اور وغیرہ شیئر کر رہے تھے, پڑھ رہے تھے, اسی کو ہم یہاں سے دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں. ایک پارٹ ہمارا ہو گیا, دیکھ لیا آپ لوگوں نے. اب یہ دوسرا پارٹ ہم ڈالنے کے لیے چھوٹا سا انٹرو کر رہے ہیں. یہ اب ویڈیو کو ہم وہیں سے کنٹینیو کریں گے جہاں سے ہم نے وہاں پچھلی ویڈیو کو روکا تھا. چلتے ہیں اپنے شو اور کامنٹس کی طرف دوبارہ. یہ پی چوہان بھائی کا میسج ہے, really sad to hear conspiracy theory of Rashid Latif in his opinion financial share of India was reduced and in compensation semi-final place was gifted to India. In his program points table was mentioned an ICC design table. To my amazement, Lance Klusener was sitting in that show. All the fame Klusener got in World Cup 99, World Cup 99 was organized by same ICC. راجویر بھائی, آپ کچھ اس پہ اپنی وشیش ٹپنی کرنا چاہیں گے؟ میں بالکل دوں گا چوہان صاحب. فرسٹ آف آل تھینک یو فار کامنٹنگ. اینڈ یار چوہان صاحب, میں آلریڈی اس کے بارے میں بول چکا ہوں یار, یہ کہ راشد لطیف ہو گئے, پھر ان کے ساتھ جو ان کے کاؤنٹر پارٹ ہے ڈاکٹر نومن نیاز ہو گئے, یہ سارے لوگ دے آئی ڈونٹ نو اکارڈنگ ٹو می, اب مجھے ثاقب بھائی کا اوپینین نہیں پتا, پر میرا اوپینین یہ ہے کہ یہ سارے ان کی بیس لیس تھیوریز ہیں. اور کچھ نہیں ہے بولنے کے لیے تو سیدھا ڈال دو کہ انڈیا مافیا ہے یا انڈیا کے آئی سی سی کا ہے. میرا بس یہ کہنے کا مطلب ہے, میں شروع سے بھی یہی کہہ رہا ہوں, ہاں جی بھائی صاحب انڈیا ہے, انڈیا اس لیے ہے کیونکہ انڈیا 80% ریونیو لے کے آتا ہے. آپ لا سکتے ہو تو آپ بن جاؤ, میں تو سب کو یہی کہتا ہوں. میرا اس پہ جواب یا میرا اس پہ پوائنٹ آف ویو راجویر بھائی, میں یہ بتا دیتا ہوں کہ ظاہر سی بات, ہاں جی سر, جو چوہان بھائی نے بات کی ہے وہ یقیناً انہوں نے راشد بھائی کے شو سے سن کے ہی بات کی ہوگی, اور بھی لوگ یہ بات کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو میری سب سے صرف راشد بھائی سے نہیں, باقی جو لوگ بھی ہیں ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ والی اس طرح کی جو بات ہو اگر کوئی کرتے ہیں نا کانسپریسی والی, تو بات کو پورا کیا کریں, پوری بات کیا کریں, مطلب آدھی بات کر کے سامنے والے کو کوئی ہنٹ دے کے اس کی اپنی سمجھ کے حساب سے سوچنے کے لیے چھوڑ کے مت جائے کریں. سامنے آنا چاہیے, اگر ایسا ہے تو بالکل آئے سامنے, اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آدھی ادھوری بات کر کے کنفیوز نہ کیا کریں, بات کمپلیٹ کر کے نکل جائے کریں. پھر یقیناً جو جیسے پی چوہان صاحب جیسے میسج کر رہے ہیں یا کامنٹ کر رہے ہیں اور وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ اس قسم جو بھی آپ نے انہوں نے کیا لکھا ہے کانسپریسی تھیوریز آپ کی, تو وہ کانسپریسی تھیوری ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے ایک آپ کی کانسپریسی نہ ہو, وہ بالکل ایک جینون بات ہو, بٹ اگر اس کا کوئی پروف ہے تو ضرور, نہیں ہے تو پھر آدھی بات نہ کیا کریں. بھائی راشد بھائی آپ بھائی ہے نا آپ کو, اچھا راجیر بھائی. اجے بھائی نے پوچھا ہے, مجھ سے سوال کیا ہے, ثاقب بھائی یور نیٹو پلیس فرام پاکستان, مائی گرینڈ فادر کمز فرام لاہور آفٹر پارٹیشن اینڈ وانٹیڈ ٹو وزٹ مائی نیٹو پلیس. اجے بھائی کراچی ہی ہے میری نیٹو پلیس, پاکستان میں کراچی میں ہی پیدا ہوا ہوں, یہیں رہتا ہوں اور بس یہی ہے نیٹو پلیس. باقی فادر یا گرینڈ فادر وہ یقیناً انڈیا سے ہی تھے, میرے بھی انڈیا میں ہی پیدا ہوئے تھے. بدایوں ہے ایک یو پی میں ایک جگہ, کبھی گیا نہیں ہوں میں, بٹ میرے فادر وہاں کے تھے, ان کی پیدائش بھی وہیں کی تھی, دادا بھی وہیں کے تھے, لیکن میں کبھی نہیں گیا, بٹ وہ میرے فادر وہاں سے بلانگ کرتے تھے, بٹ آئی ایم پیور پاکستانی, آئی واز بورن ہیئر اینڈ آئی اسٹے ہیئر, آئی لیو ہیئر. تو بس یہ ہے سین. امیش مدھوکر ہاں جی بتائیے سر. امیش بھائی پڑھیں, پاکستان ٹیم سیمی فائنلز نہیں پہنچی تو اس ورلڈ کپ کو بدنام کرنے کے لیے کچھ بھی باتیں کر رہے ہیں, بولے سر امیش جی کو جواب چاہیے. یہ باتیں تو آلریڈی ہم کرتے آ رہے ہیں نا, پچھلی تین چار ویڈیو سے بھی کر رہے ہیں, پچھلی ویڈیو میں بھی کی, آج بھی ساری دفعہ کی, کوئی بات ہے نیکسٹ مومنٹ پہ آ جاتے ہیں. امیش بھائی تھینک یو, یہ وہی باتیں ہیں جو ہم ابھی بھی ڈسکس کر ہی رہے ہیں, تو آپ کو
یقیناً کہیں نہ کہیں اپنے جو بھی سوال ہیں آپ کے یا آپ کے مائنڈ میں جو باتیں ہیں اس کا جواب مل گیا ہوگا. سر یہ ہندی میں کامنٹ ہے راجویر بھائی. ہاں جی تو یہ آپ پڑھیں ذرا ہندی میں. یہ بالکل سندیپ سندیپ ترکسوار, سندیپ ترکسوار کا کامنٹ ہے. سندیپ صاحب کہتے ہیں کہ سرفراز نے سیدھے سیدھے کہا کہ بھائی کی شعیب اختر کو مجھ سے پرابلم ہے. جواب دیں. ٹھیک ہے کہا تھا تو اگر یہ جواب مانگ رہے سندیپ بھائی وہ والی بات کو لے کے کر رہے ہیں نا, وہ جو میں نے منجریکر اور جدیجا والی بات کی تھی اگر اس سے جوڑ رہے ہیں تو سندیپ بھائی آپ اور اس کے علاوہ بھی مجھے دو تین لوگوں نے میسج کیے تھے کامنٹ کیے ہیں کہ ایک ہمارے بھائی نے لکھا تھا کہ وہ محمد یوسف اور رمیز بھائی کا جو ہے وہ پھڑا ہوا تھا. ایک ہمارے بھائی نے یہ سرفراز والی بات لکھی ہے انہوں نے, اور ایک دو اور اس طرح کے کامنٹ آئے تھے. تو سندیپ بھائی اور ہمارے اور بھی جو دو بھائی جو بھی بھائی ہیں میں صرف ان کو یہ کہوں گا کہ میں نے وہ جو بات کی تھی وہ سینئر جونیئر اور ایج ڈفرینس کے کانٹیکسٹ میں کہی تھی. میں نے یہ بات اس لیے کہی تھی کہ ہمارے یہاں تھوڑا سا یہ ایج ڈفرینس کا تھوڑا سا ریسپیکٹ ہوتا ہے. اب جیسے آپ نے یہ بات کی کہ سرفراز نے کہا کہ شعیب اختر کو مجھ سے پرابلم ہے, اتنی ہی بات کی سرفراز نے, اس سے آگے نہیں کہا کچھ. سمجھ رہے ہیں جیسے جدیجا نے ٹویٹ کر کے وربل ڈائریا اور اس طرح کے ورڈ یوز کیے, میں صرف اس کی بات کر رہا تھا کہ اس لیول پہ اتنا ہیڈ آن نہیں کرتے ہمارے یہاں سینئر جونیئر. بھائی کر کے ریسپیکٹ کر کے جواب ضرور دیتے بٹ ایک تھوڑا سا لیول فرق رہتا ہے. تو بس یہ ہے, اور اس میں کوئی ایسی وہ نہیں تھی کہ میں کوئی اپنے مطلب میں کوئی بڑا ہی مار رہا ہوں, بٹ میں یہ صرف تھوڑا سا ڈفرینس بتا رہا تھا. خیر اچھا پنکج کیشپ یہی نام ہے کشیپ بھائی, یہ پڑھ دیں گے آپ راجیو بھائی. ہیلو سوری کیا ایک منٹ ہو گئے کیا؟ ہاں جی ہاں جی سوری, نہیں نہیں میں وہ کمنٹس دیکھ رہا تھا لوگوں کے, سوری میں تھوڑا آگے چلا گیا. ایک منٹ پنکج کس کا آپ کہہ رہے ہیں؟ پنکج کشیپ جی. پنکج کشیپ کہہ رہے ہیں ساکیب بھائی دیر واز اے فائٹ بٹوین رمیز راجا اینڈ محمد یوسف آن دی ٹی وی شو, پلیز چیک اٹ آن یوٹیوب. جو ابھی میں نے بات کی وہ تو دیکھا ہوا ہے یار. ہاں وہ اس ہلے وہی والا پر اٹ واز ہلیریس. یہ پنکج بھائی وہ اتفاق ایسا تھا کہ وہ جو جس سیریز میں یہ ہوا تھا پاکستان اور سری لنکا کی سیریز تھی 2013-14 والی یو اے ای میں, تو میں اس وقت وہیں موجود تھا. میں اس وقت جس چینل میں نوکری کرتا تھا میں اس کی طرف سے وہیں موجود تھا, اور اتفاق سے اس پوری براڈ کاسٹ کا جو ہے وہ اتفاق سے وہ اس کو میں ہی ہیڈ کر رہا تھا. پتہ نہیں میری خوش نصیبی تھی یا بد نصیبی, تو وہ میں ہی تھا وہاں پہ موجود تھا جب وہ پھڈا ہوا تھا. تو وہ بس ہو گیا تھا اور آپ سب نے دیکھ بھی لیا تھا, لیکن بعد میں خیر وہ سارٹ آؤٹ ہو گیا تھا. وہ ایک بالکل وہ ایک ایسی مثال ہے جو شاید اور کہیں نہیں ملتی, وہ ایک ایسا پھڈا ضرور تھا. بالکل ہیڈ آن آ گئے تھے دونوں ایک دوسرے کے. رمیز بھائی جو ہے دبئی میں تھے, یوسف بھائی یہاں کراچی میں بیٹھے ہوئے تھے اوپر کے اسٹوڈیو میں. وہ ہوا تھا کوئی انکار نہیں کر سکتے. اچھا ویبھو بھائی تھینک یو, آپ نے ہماری تعریف کی ہے. اچھا یہ ڈاکٹر شیتل ہیں, ان کا کامنٹ پڑھ لیں راجویر بھائی. India against, thank you Dr. Sheetal first of all for commenting. India against Australia in the finals and I wish, pray to see India lift the World Cup again. I wish too that ma'am, I hope India jeete aur India World Cup teesri baar jeete. And thank you sir, thank you so much. And best of luck Rajveer bhai and best of luck. Sab hamare sir, Sheetal ji nahi hai, Dr. Sheetal hai sir. Achha, Dr. Sheetal, sorry. ڈاکٹر اچھا روی اندر بھائی لوگوں پنجابی آم کھاتے نہیں چوبتے ہیں, گنا کھاتے نہیں چوبتے ہیں. ہاں بھائی راجویر بھائی آپ ہی بتائیے کہ آم کھاتے ہیں یا چوبتے ہیں آپ؟ میرے کو چوبتے کا مطلب سمجھ نہیں آیا. کمال ہے آپ کس قسم کے پنجابی ہیں, چوبتے کا مطلب نہیں پتا بھائی. چوسنے کو کہتے ہیں چوبنا پنجابی میں. اچھا تو آم چوستے ہی ہے نا؟ چوستے ہی ہیں دونوں ہی طریقے سے کھاتے ہیں نا, مطلب ہاں جی تو کٹوا کے بھی کھا لیں اور چوس لیں. ہاں پر
वो पर जो चूसने में और आम की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। जैसे आज बिल्कुल आई हुई थी उसमें तो छोटे छोटे आम आए हुए उसमें, अब उसका नाम तो मुझे अच्छा। पता, तो मैं आम के नामों का एक्सपर्ट हूँ, तो इतने छोटे छोटे आम है तो वो उनको बड़ा मजा आता है। बकौल रवि इंदर भाई के, वो चूपने में बड़ा मजा आता है उनको, तो मैं एक साथ कोई जो है ना वो 4-5 आम एक साथ चूप जाता हूँ। थैंक यू रवि भाई आपके कमेंट का, थैंक यू, और इसी तरह हमारे शो को देखते रहें, कमेंट करते रहें, मजे मजे वाले तो मजा आता है भाई। आप लोग बोर हो रहे होंगे तो मुझे माफ कर दें, मैं कुछ नहीं कर सकता, हमें ये शो करना ही है आज। अच्छा अब अबू दाऊद अंसारी, क्या बात है अबू दाऊद, नाम नाम में वजन है बॉस, करने के बाद ये दूसरा नाम मिला है मुझे इतना। अबू दाऊद अंसारी हाँ जी, राजवीर भाई आप अपने, आपने नाम नहीं लिया पर मैं बता देता हूं ये बेसलेस बात यह हुसैन ने की थी। नहीं यार यह हुसैन की मैं तो जो आई थिंक ये हमारी जो वीडियो के बारे में बात कर रहे थे, जो मैंने बात करी थी यार वो नहीं डॉक्टर न्याज, वो बिग थ्री की कॉन्स्पिरेसी कह रहे थे डॉक्टर न्याज ने जो बात की, क्योंकि वो एक जो कॉमन बात जो हर तरफ से निकल जाती है ना वो फिर हर आदमी कर रहा होता है, लेकिन ये पर्टिकुलर बात जिसकी राजवीर भाई बात कर रहे हैं वो याया भाई ने नहीं की वो। थैंक यू अबू दाऊद भाई, आपने कमेंट किया और नाम बड़ा अच्छा लगा मुझे आपका। सर नेक्स्ट कमेंट मैं पढ़ूंगा, मेरी तारीफ है प्लीज, मेरी तारीफ है। हाँ तारीफ पढ़िए पढ़िए। वैसे बोबो लव, एक मिनट, इनका जो नाम है ना वो उस हिसाब से आप तो कहीं नहीं बैठते ही, क्योंकि लव्स डॉल है इनका। हाँ पता है मुझे, बोबो लव्स डॉल कमेंट करते हैं, अब पता नहीं मैं क्या बोलूं इसमें, कमेंट करते हैं कि राजवीर वॉइस इज समवॉट आइडेंटिकल टू वसीम अकरम, अब बताएं सर इसके बारे में बताएं। ये पता नहीं, मैं तो मुझे नहीं लगता राजवीर भाई की आवाज वसीम भाई जैसी है, क्योंकि इनकी आवाज थोड़ी सी बेसी है और वसीम भाई की आवाज में इतनी बेस नहीं है। बट अगर बोबो लव्स डॉल्स आपको लगता है ऐसा तो यकीनन ऐसा होगा, क्योंकि आपकी ऑब्जर्वेशन है ये, हमने कभी इस चीज को इतना नोट नहीं किया, इसमें कभी इतना ध्यान नहीं दिया, इसलिए मैं आपको अपना खाली व्यू दे रहा हूँ, लेकिन आपकी ऑब्जर्वेशन है तो यकीनन सही होगी। अच्छा इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया अजय भाई की प्रेडिक्शन ठीक है, फाइनल मैच विनर जो है वो ओनली ऑब्वियसली रेन, ये है ओनली रेन। स्मिनल वर्तक सर, थैंक यू, आपने वर्तक लाइट सा कमेंट किया, अच्छा लगा। अच्छा कौस्तुभ वरहाडे, कौस्तुभ भाई थैंक यू, आपने कमेंट अपना किया और इसमें थोड़ा सा ये लैंग्वेज ऐसी है कि मैं इसको मैं पढ़ नहीं पाऊंगा कमेंट को, बट आपका व्यू है आपका। नहीं इसमें मेरे ख्याल से ही इज जस्ट प्रोबब्ली शोइंग हिज एंगर अगेंस्ट द पाकिस्तानी मीडिया, नॉट अगेंस्ट पाकिस्तानी पीपल। वही वाली बात थी, हमने लास्ट टाइम भी कहा था कि अगर हम बिल्कुल अपने व्यू दें, कमेंट दें, अपना एंगर शो करें, बट अगर उसकी लैंग्वेज हम ऐसी कर लेना कि जो हम बैठ के टीवी पे या इस बात कर सकें, उसको पढ़ सकें और उसको रीड कर सकें, उस पर बात कर सकें, तो वो आपके लिए भी अच्छा होगा, हमारे लिए भी अच्छा होगा। अब आपका ये कमेंट मैं पढ़ नहीं सकता, अब जाहिर है जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने आपको कमेंट पढ़ा होगा वो यकीनन पढ़ लेंगे, बट मैं यहाँ पे ऑन एयर या ऑन कैमरा नहीं पढ़ सकता, बट थैंक यू। सही बात। अच्छा कनव बत्रा, सही पढ़ रहा हूँ, कनव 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 बत्रा, सॉरी सर, प्लीज मेक लॉन्गर इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया फाइनल, ये देखो अब लॉन्गर वीडियो हो गया, अभी 20 मिनट पे चल रही है। सर थैंक यू, ये बस हम ऐसे ही चलता रहेगा जो लॉन्गर होंगी। थैंक यू कनव, थैंक यू सो मच फॉर कमेंटिंग। शरवन सिंह, शरवन भाई का कमेंट भी आ गया आखिरकार, बहुत देर से देख रहा था, अभी तक नहीं आया था, अब मिला है इनका कमेंट। हेलो साकिब भाई, आपको क्या लगता है प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन होगा? भाई मुझे क्या, सबको एक नाम पता है और वो है रोहित शर्मा, सबसे ज्यादा जिस आदमी का स्कोर है वही प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट होगा। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर हो सकता है कि शाकिब उल हसन हो, बट प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट तो रोहित शर्मा ही होगा, ये तो तय बात है मेरी तरफ से, तो मैंने बता दिया। राजवीर भाई आप जवाब दीजिए। सर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट अगर बोला है इन्होंने तो मैं फिर शाकिब के साथ जाऊंगा, बिकॉज उसने रन भी मारे और विकेट्स भी लिए यार। लेकिन अभी देखे ना, अभी फाइनल तक
शर्मा है, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर यकीनन होगा शाकिब, बट जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट होगा वो तो रोहित शर्मा ही होगा ना यार। 5 सेंचुरीज अभी तक हो चुकी है, 2 मैचेस बाकी हैं, हाईएस्ट रन गेटर वो ऑलरेडी बना हुआ है, और जिस हिसाब से अग्रीड पीछे लोग हैं जो सेकंड नंबर पर है तो वो नहीं पकड़ पाएंगे उसको, वो हाईएस्ट रन स्कोरर ही होगा। 5 सेंचुरियां भी बना चुका है, हो सकता है 1 या 2 और करते तो मतलब 6-7 सेंचुरीज के बाद। मेरा डिबेट ये है तो फिर क्या होगा जी सर? नहीं तो बस साकिब ने भी 600 रन से ऊपर मार ली है और 11-12 विकेट भी ले चुका है, 500 कुछ रन, 10 विकेट थी। बट राजवीर भाई आप ये भी तो समझे ना कि वो अब चला गया ना, अब शाकिब तो नहीं है ना, अब सेमीफाइनल में नहीं है, फाइनल में नहीं है, उसकी उसके वो जो भी उसका नंबर है रन और विकेट्स का, वो उसकी टीम को वहां तक तो नहीं ला सका ना। मेरा ये ख्याल है कि रोहित शर्मा होना चाहिए, बाकी जो क्रिकेट के लोग हैं उनको ज्यादा एक्चुअली यू आर राइट, एक्चुअली आप सही कह रहे हैं जी सर। अब राजवीर भाई, हाँ जी सर, अब अगला कमेंट है बलवान भाई का। बलवान भाई जी, मैंने पढ़ी थी वो वकार भाई की ट्वीट जो आपने जिसका जिक्र किया, और वो यकीनन जाहिर सी बात है वो ट्वीट ऐसी थी कि वो वही वाली बात थी जिसको हम मुसलसल कह रहे हैं कि यार ऐसी बातें ना करें, तो वो ट्वीट भी उसी चीज को लेके थी, तो हम उस पर ऑलरेडी बात कर चुके हैं। बाकी जो वकार भाई की अभी वाली जिस पे हमने बात की है, अपना पूरा शो जिस ट्वीट पे किया था, वो ट्वीट उस ट्वीट से डिफरेंट थी, उस पर हमने उस पर बात की। बट थैंक यू आपने कमेंट किया उसका, इसी तरह करते रहे जी सर। अब आ जाते हैं उस कमेंट पे जो कि इस वक्त डिस्कस करना इम्पोर्टेंट है, और वो है हमारे ये दोस्त हैं अजय बरेठा, इन्होंने ये कमेंट किया, और पीछे भी एक हमारे भाई ने ये कमेंट किया था जिसको हमने पढ़ा था, तो इसी तरह का कमेंट था वो भी, और ये भी उससे मिलता जुलता कमेंट है, तो इसमें हम पढ़ लेते हैं। राजवीर भाई एंड साकिब भाई, पाक के मीडिया चैनल पर मोइन खान जिस शो में आते हैं, इसमें एक मीडिया पर्सन ने कहा कि शामी को श्रीलंका के अगेंस्ट इसलिए रेस्ट करवाया क्योंकि वो मुसलमान है, उसके पीछे बीजेपी का एजेंडा है कि शामी हाईएस्ट विकेट टेकर ना बन जाए, और मोइन खान ने कहा कि अमेरिका के कहने पर इंडिया ने शामी को रेस्ट करवाया है। अब इसके बस अजय भाई, ये जब यहाँ तक आपने जो अपनी बात लिख दी ना, बिल्कुल बेहतरीन बात लिख दी आप, इसके आगे जो आपने कमेंट जोड़ दिया ना, इसकी जरूरत नहीं थी भाई। थैंक यू, आपने हमारी थॉट जरूर बता दें। साकिब भाई मैं इसमें बोलना चाहूंगा कुछ, आप बोलिए, आप बोलिए, मैं इस पे मैं खुद भी बोलूंगा, आप भी बोलिए, मैं सिर्फ उस लाइन की बात मतलब, कर रहा हूं, आगे इन्होंने ऐड ठीक है, समझिए सर, अब आप समझिए। सबसे पहले अजय भाई थैंक यू सो मच, आपने कमेंट किया, और मैं इस वीडियो के थ्रू ये इशू बनाना चाहता हूं और बनाऊंगा भी कि कुछ मीडिया चैनल्स जो पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स हैं, ये ऐसी इतनी डिग्रेडिंग बात करके मतलब वो क्या हासिल करते हैं, हमें समझ नहीं आता। मैं थोड़ा इसको अब थोड़ा पॉलिटिक्स में लेके जाऊंगा सर, तो माफी चाहूंगा आपसे अगर आपको कुछ बुरा लगे मेरे बात मैं कुछ कमेंट करूं। करिए करिए। आपके आपके मुल्क से ज्यादा हमारे मुल्क में मुसलमान है, बिल्कुल है, और सब सुख शांति से रहते हैं, बिल्कुल रहते हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, सब भाईचारे से रहते हैं, हम लोग ईद भी मनाते हैं, क्रिसमस भी मनाते हैं, दिवाली भी बनाते हैं, और बैसाखी भी बनाते हैं। यस, परिवार में होते हैं सब, तो लड़ाइयां झगड़े हर जगह होते हैं, पर हम कभी भी ऐसा कोई रिलीजियस थिंग कभी भी कोई लेके नहीं आते। ये सिर्फ आप कभी कभी अगर हमारी मीडिया में सुन लोगे कि कभी यहाँ पे कुछ हो गया वो हो गया, वो सब बकवास बातें हैं, ऐसा कुछ ही नहीं है। मैं पर्सनली, आप एक मुसलमान है और मैं आपको अपने बड़े भाई की तरह ट्रीट करता हूँ, इससे बड़ा सबूत नहीं हो सकता। मेरे खुद के पर्सनल हैं, मैं जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो मेरे काफी मुस्लिम फ्रेंड्स थे, और हम लोगों में कभी भी ऐसा कुछ नहीं हुआ कि ये तू हिंदू है, तू मुसलमान है, तू आगे निकल जाएगा या मैं आगे निकल जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। हमारी कंट्री में प्रेसिडेंट एक मुसलमान रह चुका है, जिनकी इतनी इज्जत है, जिन्होंने अपनी लेगेसी छोड़ी हुई है, और उनकी टीचिंग्स
आजकल इनफैक्ट मेरे को सुनने में आया था कि उनकी टीचिंग्स जो है वो स्कूल में भी इम्प्रिंट हो गई है कि कैसे वो उन्होंने राइज किया था और उनके जो वर्क एथिक्स है वो हम सब पढ़ते हैं। डॉक्टर अब्दुल कलाम की बात कर रहा हूँ मैं, उनके वर्क एथिक्स हम पढ़ते हैं, जैसे उन्होंने कितने छोटे बैकग्राउंड से आके उन्होंने प्रेसिडेंट तक पहुंचे। हमारी कंट्री में एक सरदार जी एक सिख प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं 10 साल से, एक पार्टी की प्रेसिडेंट शी इज अ क्रिश्चियन बिफोर शी गॉट मैरिड, शी वाज अ फॉरेनर, शी इज अ क्रिश्चियन हु हेडेड और हु इज हेडिंग द पार्टी कांग्रेस। तो ये जो आप लोग ये सब ऐसी जो बकवास बातें करते हैं इसका कोई तोल मोल नहीं है, मुझे ये समझ नहीं आता है बातें करके आपको क्या हासिल हो जाएगा। Okay. विराट कोहली या इंडियन टीम कोई बेवकूफ है कि जस्ट बिकॉज शामी, अगर शामी अगर ऐसा एजेंडा होता तो शामी को तो टीम में ही नहीं खिलाते। मोहम्मद अजहरुद्दीन तो इंडिया का कैप्टन नहीं बनता। मोहम्मद अजहरुद्दीन ने इंडिया को 3 वर्ल्ड कप्स में कैप्टन किया हुआ है, 92, 96, 99। मतलब मैं आपको और क्या नाम गिनाऊं, और मतलब इट्स मतलब मेरे को समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या बोलूं इसमें। मतलब खून खोल रहा है मेरा कि मतलब ऐसे लोगों को मतलब व्हाई आर यू स्प्रेडिंग ऑल दिस नॉनसेंस। जी सर भाई साहब एक बात तो ये है कि ये जो भी जिस बंदे ने ये बात की है ऑब्वियसली ये दुनिया के सारे मुसलमानों को या पाकिस्तान के सारे मुसलमानों को या पाकिस्तान के पूरे मीडिया को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। ये उसे एक आदमी किसी इडियट ने बैठ के एक किसी टीवी शो में एक कमेंट दे दिया, मेरी बात हो लेने दीजिएगा। और इस कमेंट के ऊपर अगर आप ये जाहिर है मैंने ये कमेंट नहीं सुना ना मैंने वो शो देखा, बट जो इन्होंने अजय भाई ने जो बात लिखी है उसमें उन्होंने जो मोइन खान वाली लाइन ऐड की है ना कि मोइन खान ने बोला है कि अमेरिका के कहने पे शामी को जो है वो मैच नहीं खिला है, इसका मतलब है कि मोइन भाई ने उस शो में ही उस आदमी को चुप करा दिया ये बात करके कि हाँ भाई जो तुम जिस किसी की बात कर रहे हो उससे तो ऐसा लगता है कि अमेरिका ने कहा होगा शामी को बिठाने के लिए। तो ये एक इंतहाई बेकार सी बात थी जो शामी को लेके, और उसको वही मेरे ख्याल से जवाब मिल गया। और जहां तक ये वाली बात है कि पूरा मीडिया नहीं, ऐसा नहीं है पूरा मीडिया ऐसी बात नहीं करता, मेरे ख्याल से ये जो मुसलमान और हिंदू वाली जो बात है ना ये पाकिस्तान के मीडिया पे भी नहीं होती, ये वाली चीज नहीं होती, मैं आपको इसकी गारंटी दे रहा हूँ। और मैं मतलब इस पे मैं पाकिस्तान मीडिया को सपोर्ट करूंगा कि ये वाली चीज नहीं होती। हाँ इंडिया पाकिस्तान के और इश्यूज पर बहुत बात होती है, बट ये वाली जो चीज होती है कि जी हिंदू मुस्लिम वो मुसलमान है तो उसके साथ ऐसा हो गया या वो हिंदू है तो उसके साथ ऐसा हो गया, ऐसा कहीं नहीं होता। ये चीज हमारे अभी एक और दोस्त ने कमेंट किया है कि रज़ाक ने भी ये बात की है शामी को लेके। हाँ जी एग्जैक्टली, मेरा सिर्फ एक यही पॉइंट है और मेरा आप सबसे एक यही रिक्वेस्ट है कि एक आदमी जो इस लेवल की बात करता है उसके माइंड सेट पे ऐसा मतलब सिर्फ हंसी आ सकती है और कुछ नहीं। तो इस किस्म की बात करें कि यार एक कंट्री जिसके अंदर हमारे अपने इस वक्त हम जिस कंट्री में बैठे उससे ज्यादा मुसलमान ऑलरेडी रहते हैं उस मुल्क में, वहां से अगर एक मुसलमान लड़का उन कितने आपके 1.5 अरब की आपकी आबादी है इंडिया की कितनी है, 120 करोड़ है मेरे ख्याल से, 120 करोड़ यानी कि 100 यानी कि कोई 1.25 अरब लोग हो गए ना, 120 करोड़। एक 120 करोड़ लोगों की जो क्रिकेट की टीम है जिसमें 11 खिलाड़ी रिप्रेजेंट करते हैं उस मुल्क को, उसमें अगर एक मुसलमान लड़का रिप्रेजेंट कर रहा है उस मुल्क को, तो मतलब है कि पहले तो ये कि वो उन 120 करोड़ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो उन मुसलमानों को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा जिनकी जो वो है उसका मजहब है वो ठीक है वो उसका पर्सनल है, बट वो उसका मुल्क का नहीं है, मुल्क का वो इंडियन ही है। जैसे मैं अगर पाकिस्तान में बैठा हूँ भाई मैं पाकिस्तानी हूँ, रज़ाक साहब आप अगर टीवी पे बैठे हुए हैं पाकिस्तानी तो आप पाकिस्तानी हैं, आपका रिलीजन आपका मजहब वो आपका पर्सनल है यार। मैं और राजवीर भाई भी तो बैठे हुए हैं ना, हम दोनों एक अलग अलग मुल्क अलग अलग मजहब के लोग हैं बैठे हुए बातें शो करते हैं साथ के, हम पर्सनल भी बातें करते हैं सारा दिन, हम दोनों एक दूसरे से रास्ते में रहते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है उन
मैं रजाक भाई से रिक्वेस्ट नहीं करूंगा कि वो ऐसी बातें ना करें, क्योंकि मुझे पता है कि वो ऐसी बातें अगर कर रहे हैं तो भाई मतलब और उनके माइंड सेट को या उनकी दिमागी हालत को मैं समझ सकता हूँ। लेकिन बस आप लोगों से है कि ऐसे लोगों की बातों पे भाई ध्यान मत दिया करें, ये क्योंकि ये किसी को रिप्रेजेंट नहीं करते, ना ये मुझे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ना ये पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ना ये मुसलमानों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये सिर्फ अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं आप लोगों के सामने कि देख लो मैं ऐसा हूँ और मेरी ये सोच है, बस ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। जी राजवीर भाई आप बोले। मैं साकिब भाई मतलब अब्दुल रजाक जैसा बंदा अगर ऐसी बातें करे मतलब मेरी तो आपको इज्जत ही नहीं रह गई उस आदमी के लिए। मतलब ही वॉज अ ऑल राउंडर, आपके मुल्क के लिए इतना खेला है, इतना शोहरत कमाई है और फिर एक ऐसे प्लेटफॉर्म में मतलब यार इतनी सेंस तो होनी चाहिए। मतलब आप अनपढ़ों वाली जाहिल बातें कर रहे हो यार। भाई सेंस होती तो ऐसी मतलब बात नहीं करता ना, जो आदमी जिस आदमी के अंदर जरा सा भी साकिब भाई, बट इट्स शॉकिंग यार, इट्स शॉकिंग सर। मेरा कंसर्न ये, मेरा पता है क्या, मैं इसलिए इतना मेरा ब्लड बॉइल हो जाता है और मैं इसलिए जवाब देना चाहता हूँ क्योंकि देखो अब अब्दुल रजाक पाकिस्तान में अगर ये कमेंट करता है तो लोग देखते हैं, छोटे बच्चे देखते हैं, कुछ करते हैं, उसको फॉलो करते होंगे, उसके व्यूज देखते होंगे, किसी बच्चे के दिमाग में ये बैठ गया फिर उसका अगर माइंडसेट ही ऐसा हो गया फिर यार देखें राजीव भाई थॉट प्रोसेस चेंज करना पड़ेगा, ये बिल्कुल चेंज करना पड़ेगा, ये बिल्कुल अनपढ़ों जाहिल वाली बातें हैं यार, यार ये बिल्कुल चेंज करना पड़ेगा। बट मैं फिर वही बात कर रहा हूँ कि अब इसको बहुत ज्यादा ड्रैग ना करें, क्योंकि ये वही डिबेट है जिस डिबेट को हम जो है खत्म करना चाहते हैं, हम फिर उस डिबेट में नहीं जाने चाहते और हमको नहीं जाना चाहिए। एक आदमी ने कमेंट किया है, वो उसका पर्सनल कमेंट है जो कि उसके पर्सनल लेवल तक ही रख के उसको हम इग्नोर कर दें तो बेहतर है, क्योंकि हमें भी पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि इसमें कोई रियलिटी नहीं है। मतलब मैं जिस दिन से आपके साथ हम इंडियन टीम को डिस्कस करते हैं, जिस आदमी को आप सबसे ज्यादा सपोर्ट करते हैं मोहम्मद शामी है। बताओ ठीक है ना, मतलब जिस आदमी को आप सबसे ज्यादा बैक करते हैं कि यार उसको जरूर टीम में होना चाहिए, उसका नाम मोहम्मद शामी है। क्यों भाई, आप तो मुसलमान नहीं है, क्यों करते हैं बैक? तो बस यहाँ पर आके ये चीज खत्म हो जाती है, यहाँ पर आके अब्दुल रजाक या उनके जैसे और जो लोग अगर वो ये बातें करते हैं तो उनको यहाँ पर आके ये जवाब मिल जाता है कि राजवीर खन्ना, जिसका नाम राजवीर खन्ना है, ये एक हिंदू है और ये मोहम्मद शामी को पहले दिन से बैक करता है कि मोहम्मद शामी को टीम में होना चाहिए। इसका मतलब है कि ये माइंड सेट है, वहां पर वो माइंड सेट नहीं है जो बात आ रही है। बाकी अजहर भाई हैं और दूसरे लोग हैं जो मुस्लिम प्लेयर्स खेल चुके हैं, यूसुफ पठान, इरफान पठान, मतलब किस किस लेवल पर आके उन लोगों ने खेल लिया ना क्रिकेट यार। सर मोहम्मद अजहरुद्दीन यार, ये कह रहा हूँ ना, अजहर भाई है, यूसुफ पठान, इरफान पठान, अभी मोहम्मद शामी है, जहीर खान है, मतलब यार जहीर खान विकास की बात है ना, ये फजूल बात है। जहीर खान हमारे हमारे जब जहीर खान खेलता था हमारे अटैक का, बॉलिंग अटैक का लीडर था यार। वही कह रहा हूँ ना, वही कह रहा हूँ ना कि ये सब फजूल बातें, इस पे ध्यान मत दें। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई ऐसी सोच नहीं है पाकिस्तान में लोगों की और ऐसी सोच नहीं है पाकिस्तानी मीडिया की। ठीक है वो कॉन्ट्रोवर्सीज दूसरी चीजों जरूर क्रिएट होती है, बट ये वाली बात कहीं नहीं होती कि जी मोहम्मद शामी अगर मुसलमान है तो उसको इंडियन टीम में नहीं डाला जा रहा, ऐसी बात कभी भी नहीं होती, कहीं नहीं होती, कोई सेंसेबल आदमी ये बात नहीं करता। और इस किस्म की तो अगर जो ये जो कॉन्ट्रोवर्सीज वाली चीजें होती है ना और मसाले वाली चीजें होती है, अगर अब्दुल रजाक जैसे लेवल का प्लेयर अगर इस किस्म का मसाला देता है ना तो टीवी वाले, मीडिया वाले, सोशल मीडिया वाले हाथों हाथ लेते हैं। लेकिन अगर किसी ने इस बात को स्प्रेड नहीं किया या इस तरह की कोई बात आगे नहीं बढ़ी, इसका मतलब है कि सब ने इस बात को इग्नोर किया है और किसी ने भी इस बात को अप्रिशिएट नहीं किया। इसलिए आप भी इग्नोर करें और अप्रिशिएट ना करें या गुस्सा ना करें, ये फजूल बात है, ऐसा कोई माइंड सेट नहीं है। ठीक है, मेरे ख्याल से ये इसको राजवीर भाई हम आज यही एंड करते हैं। जिन लोगों के नाम हम नहीं ले सके अपने, जिन व्यूवर्स के या जिन सब्सक्राइबर्स के हम अब कमेंट्स नहीं पढ़ सके, मैं उनके नाम ले लेता हूँ जल्दी से ताकि वो भी हमारे साथ शामिल हो जाएं। ये एक हमारे भाई हैं रियल इस्टेट जीआर, ये हमारे ए बख्शी हिंदुस्तानी आदमी मॉन्टीनेगी, ये एक हिंदी में नाम है, मुझे नाम नहीं पता, मुझे पढ़ना नहीं आ रहा। राजीव भाई आप पढ़ देंगे मॉन्टीनेगी के नीचे क्या नाम लिखा हुआ है? भारत वीर।
भारतवीर, भारतवीर भाई आपका मैसेज है, मस्ती मजाक, सुनील तिवारी, अजय नथानी, विवेक विश्वकर्मा, विवेक विश्वकर्मा, विश्वकर्मा, अच्छा, शुभम सिंह, शुभम भाई सॉरी मैं आपका मैसेज नहीं पढ़ सका, लेकिन आपने भी आपका कमेंट नहीं पढ़ सका, लेकिन आपने भी वही बात की है जो अभी हमने मजाक वाली बात डिस्कस की है। अच्छा, टोरेंट मकवाना, थैंक यू सर आपने तारीफ की। आनंद शर्मा, थैंक यू आर सोनू बरगुजर, सोनू बरगुजर, ठीक है। विक्रम सिंह, सागर चड्डा, चड्डा, सैम क्यू आर, विपिन धवन, विपिन नहीं विपिन धुआं, विपिन धुआं, धुआं, अच्छा ओके सॉरी भाई विपिन भाई मैं नाम गलत पड़ गया आपका। अंकुर सिंह, चंद्रदेश जायसवाल, थैंक यू सर, चंद्रेश जायसवाल जी, थैंक यू सर, थैंक यू सर। अच्छा विवेक श्रीवास्तव, विवेक श्रीवास्तवा, विवेक श्रीवास्तवा, थैंक यू। अच्छा ये तो हिंदी में भाई, मुझे तो पता नहीं क्या लिखा हुआ है। नहीं कमेंट बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं आप? जी जी जी, बस सही है, इनका नाम ले लिया। महा सिंह, दिलीप राजपूत, जॉन कांचू, रफीक अहमद, अच्छा प्रशांत शर्मा, तुषार अंकित, अंकुर सिंह, लकी कालिया, संदीप मजुमदार, आनंद शर्मा, साई डिवोट, ट्रिपल हेलिक्स, रेफर बुक, विनोद कांगे, प्रतेश कुमार, रंजन एस डी, मनदीप कौर, प्रतीक सिंह, थैंक यू, कमल नागरा, कमल नागरा, रोहित जेम्स, क्रिश काले, स्मित व्यास, अच्छा ये थोड़ा मुश्किल नाम है राजवीर भाई, आप पढ़ लें, स्मित के नीचे, स्मित व्यास भाई के नीचे, कन्हैया शर्मा, कन्हैया, क्या मीठा नाम है कन्हैया, वाह वाह। अबू दाऊद अंसारी, थैंक यू सर। एसके भाई आपने गाली लिखी है, थैंक यू। क्या मैं पढ़ तो सकता नहीं हूँ, आपका नाम ले लिया यही काफी है, मैं जाहिर सी बात है 1.6 के सब्स लॉल, हाँ ये मैं बिल्कुल पढ़ सकता हूँ, आपने दो गालियों के आगे जो बात लिखी है 1.6 के लॉल, तो अब भाई 1.6 से तो अब अल्हम्दुलिल्लाह आगे आ गए हैं, 1.8 तक हो गए, और भाई हम एक कॉज लेके बैठे हुए हैं, हम एक अच्छी बात फैला रहे हैं, और आपको भी पता है अच्छी बात देर से फैलती है, इसलिए हमारे सब्सक्राइबर भी थोड़े स्लो हैं। अगर हम वो कोई नुस्खे बेच रहे होते ना वो वाले, या वो वाले वीडियोज हम लगा रहे होते तो हमारे भी होते नहीं है, कोई बात नहीं हो जाएंगे, हमें टेंशन नहीं, आप भी टेंशन ना लें। अच्छा अच्छा ये क्या है, ऋतिक त्यागी, विशाल कुमार, साई डिवोट, शिराज अख्तर, लकी कालिया, मोहित शर्मा, एसएस भोरा, उत्तम कुमार सिंह, आनंद शर्मा, सैन जे, गीतांजलि वाघ, ये सही नाम पढ़ा मैंने राजीव भाई? मैं एक मिनट देख रहा हूँ, मैं मिस कर गया था, मैं आ रहा हूँ आप ही वहाँ पे, मेरे ख्याल से यही गीतांजलि लिखा है, गीतांजलि वाघ, गीतांजलि हुआ, गीतांजलि नहीं, गीतांजलि, गीतांजलि वाघ। अच्छा गीतांजलि जी आपका, मैं आपका कमेंट काफी लंबा है और इस पे एक डिबेट भी हो रही है आपकी मेरे ख्याल से, तो इस पे मैं थोड़ा सा भी टाइम की कमी है इस वजह से नहीं पढ़ पा रहा, नेक्स्ट टाइम हम इंशाल्लाह आपका कमेंट जरूर पढ़ेंगे। साजिद खान, विश्राम चौरसिया, एमडी शहजाद खान, हर्षित चौहान, नरिंदर बाग, सैन जे, अमजद हुसैन, नो नेम, सुंदराजन, कृष्णमाचारी, सही पढ़ा राजवीर भाई? सर मैं तो सुंदराजन कृष्णमाचारी, सुंदरा, हाँ ये सही पढ़ा आपने। अच्छा हरीश शिंदे, नवदीप सिंह, रैट्स, निश 23, डॉक्टर शीतल, गेट क्रैकर्स,
आई थिंक दैट्स इट जी. तो ये हो गए हमारे वो तमाम लोग जिन्होंने कमेंट किए और हमने कोशिश की कि उनके कमेंट्स भी हम अपने शो में डालें और उनके नाम भी लें. जिन लोगों के कमेंट्स हम नहीं पढ़ सके हैं उनसे माजरत, शो काफ़ी लंबा हो गया था, टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया था. तो हम नेक्स्ट टाइम बट आपके शो आपके कमेंट्स ज़रूर पढ़ेंगे जो आप लोग हमारी नेक्स्ट वीडियोस में डालेंगे. मुझे पता है कि ये वीडियो दूसरे सब्सक्राइबर्स के लिए काफ़ी बोरिंग होगी बट हमें अपने सब्सक्राइबर्स का अपने उन लोगों का जवाब ज़रूर देना था जिन्होंने कमेंट किया, इसलिए हमने ये वीडियो उनके लिए की स्पेशली. आप सबसे माजरत और हमारे जो सब्सक्राइबर्स जो हमारी फैमिली सब्सक्राइबर्स की उन सबका थैंक यू. अभी चलते हैं और राजवीर भाई जी सर बाय बाय करते हैं. ओके सर थैंक यू सो मच पीपल फॉर वॉचिंग अस, हमें अपना प्यार दे रहे हैं एंड आशा करता हूँ कि ये लव एंड सपोर्ट चलता रहे और हम लोग ऐसी वीडियोस आपके लिए बनाते रहें. दैट्स इट लाल बटन प्लीज हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहे हैं. प्लीज सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमें बताइए कि हम अपने वीडियोस आगे और कैसे इम्प्रूव कर सके लाल बटन ताकि आपके लिए बेटर चीजें लाएं. लाल बटन घंटी लाल बटन एंड घंटी दबाइए और पुण्य कमाइए, ये कहते हैं ना. बिल्कुल चले जी, थैंक यू आप सबका. थैंक यू धन्यवाद. अल्लाह हाफिज. बाय बाय. गुड नाइट.